अदबिल्ल मीनशीम बसमीम अल्लामक वरहल वर्कात नादरी हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे नादरी महब्बत लफ़ इधनों एक ही चीज़ हैं आप सब जानते हैं किसी से अगर महब्बत हो जाए फिर उससे दूर रहना बहुत ही मुश्किल होता है वह मोहब्बत चाहे माँ बेटे की सूरत में हो माँ बेटी की सूरत में हो बाप उलास की सूरत में हो या मियाँ बीवी की सूरत में हो या जिनकी शादी नहीं हुई, वह आपस में शादी करना चाहते हैं तो उनकी सूरत में हो या लवर की सूरत में हो हर हाल में मोहब्बत पाक होनी चाहिए तो जिनकी मोहब्बत पाक होती है उनको कामयाबी ज़रूर मिलती है तो इसी तरह अगर कोई लवर हैं उनके दरमियान जुदाई पड़ गई है वो पहले मोहब्बत करते थे शादी का आपस में वादा करते थे कि हम शादी करेंगे फिर पाक ज़िंदगी गुजारेंगे फिर किसी वजह से उनमें से किसी एक लड़की ने या लड़के ने बुला कर दिया है उसने रबता करना छोड़ दिया है वो बात करना उसने छोड़ दी है या बात तो करता है या करती है लेकिन इस तरीके से करते हैं कि वो जैसे इग्नोर करना या बात ना करने के अंदाज में बात करना जिससे दूसरे को तकलीफ होती है तो ये सब प्रॉब्लम आती रहती हैं तो अगर ऐसा कोई बहन भाई के जिसके साथ ये प्रॉब्लम वाकई हो गई है कि उनका लवर उनसे सही तरीके से बात नहीं करता वो उनसे दूर होता जा रहा है या उनकी आपस में मंगनी हो गई है या निकाह हो गया है फिर बात नहीं करते तो ऐसे हालात में उसके दिल में अपनी मोहब्बत को बढ़ाने के लिए और उसके दिल में अपने चाहत को बढ़ाने के लिए ताकि वो आपसे बात करे आपके साथ के आंदा के जिंदगी के जो प्लान होते हैं वो बनाए तो उसके लिए आप ये अमल कर लें इन अमल के बरकत से जो महबूब जो लवर जो मंगेतर आपसे नाराज है आपसे दूर है तो वो इन शह खुद बुद आपके सामने आएगा और आपसे बात करने की कोशिश करेगा और जब तक आपसे बात नहीं करेगा उसका टाइम पास नहीं होगा उसको सुकून नहीं मिलेगा वो डेली आपसे बात करेगा इन शोल ये है का पारा नंबर है। हैफ़ा शुरतुलफ़ा की आयत नंबर है चौंसठ तो चौंसठ आयत नंबर है इसके दरमियान का हिस्सा है आरूज वाह लेकिन तबारक ने उनके दरम्यान महब्बत डाल दी ये इसका फ़ल्मा है आपने इस आयत को पढ़ना है तो सुरत की आयत नंबर चौंसठ के दरमियान का हिस्सा इसके पढ़ने का तरीका कुछ अलग है वो जरा आप समझ रहे एक काम करना है सबसे पहले तो आपने मट्टी का कोई कटोरा पकड़ लेना है कोई भी कटोरा हो मिट्टी का उसको आपने ले लेना है वो चाहे प्यारे की सूरत में हो या छोटे बर्तन की सूरत में हो गिलास की सूरत में हो अलग के मिट्टी का कोई बर्तन छोटा सा वो आपने पकड़ लेना है उसको धोकर उसने पानी भर लेना है आपने, आप या याद है तो आपने ये करना है कि अव्वल आखिर सात सात मरतबा दुद पाक और दरम्याल में एक सौ एक मरतबा इस आयत को पढ़कर उस पानी पर आपने दम कर देना है फिर वो पानी अगर तो मुमकिन हो पानी पिलाना अपने महबूब को अपने लवर को या जिसके दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं तो उसको अगर पानी पिलाना मुमकिन हो तो वो पानी आप उसको पिला दें अगर पानी पिलाना उसको मुमकिन ना हो वो दूर है कहीं दूर है कि, कि वहाँ तक आप नहीं जा सकते जब वो है तरीब तो लेकिन पानी पिलाना मुमकिन नहीं है तो फिर आपने दूसरा काम करना है कि उस पानी की आपने दो हिस्से कर लेने हैं एक हिस्सा पानी का आपने खुद पी लेना है और दूसरा हिस्सा आपने परिंदों को पिला देना है यानी ऐसी जगह पानी को आपने रख देना है जहाँ पर परिंदे आकर बैठते हों चिड़िया कबूतर जो भी है तो उनको वो पानी आपने वहाँ उनके सामने रख देना है ताकि वो पानी वहाँ से पी लें तो ये काम करना है आपने और ये काम आपने सात दिन तक करना है डेली ताज़ा पानी लेना है और ताज़ा पानी लेकर डेली अमल करना है और डेली यही काम करना है तो इन जैसे ही आप ये अमल करेंगे सात दिन आपके मुकम्मल नहीं होंगे उससे पहले पहले आपका महबूब आपकी तरफ लौट कर आ जाएगा जितना भी नाराज होगा जितना भी आपसे दूर होगा जहां पर मर्जी होगा अगर आउट ऑफ कंट्री है तो वो आपसे करेगा जब तक वो आपसे रबा नहीं करेगा उस वक्त तक उसको सुकून नहीं आएगा उसके दिल में एक तड़प सी पैदा हो जाएगी उसके अंदर एक आग सी पैदा हो जाएगी कि जब तक रबता नहीं करेगा उसको सुकून नहीं मिलेगा और अगर अपने ही मुल्क के अंदर है तो इन वो आपके सामने आपसे मिलकर रहेगा जब तक वो आपसे मिलेगा नहीं उसको सुकून नहीं मिलेगा तो ये अमल है आपने इस तरीके को आपने फॉलो करने है। तो इन शह सात दिन से पहले पहले आपकी मोहब्बत आपको मिल जाएगी दुआ है कले हम सबको हम सबको पाक और पाकिदा मोहब्बत नसीब फरमाइए आमीन सुम्मा आमीन अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफि